क्या होगा अगर आप एक रेस्टोरेंट में बैठे हैं और खाने का वेट कर रहे हैं और सामने से एक बंदर आके आपको खाना सर्व करे, तो आपको कैसा रिएक्शन होगा? ऐसा ही कुछ है जापान का इस रेस्टोरेंट में, जहाँ बंदर आके आपको खाना, बियर और साथ में हॉट टॉवल सर्व करता है। इस बंदर का नाम है फुकुचेन। ऐसा नहीं कि ये हर काम सही से करता है, ये कभी-कभार चीज़ें गिरा भी देता है, जैसे कि यहाँ पे दिख रहा है। और ये बंदर काम के बदले एक केला लेता है। अगर आपको फुकुचेन अच्छा लगा, तो एक लाइक तो बनता है।